हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कैसे हम सरसों के तेल से अपने बच्चे की सर्दी ठीक कर सकते हैं। ये मिक्सचर जो आज हम बनाएंगे वो आप किसी भी एज के बेबी पे यूज कर सकते हैं। तो आइए पहले इस रेसिपी को देख लेते हैं, फिर बात करेंगे कि इसे कैसे यूज करना है और इसके क्या क्या फायदे हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने लिया है 9 चम्मच सरसों का तेल, 1 छोटी चम्मच अजवाइन और 9 कलियां लहसुन की। इसके अलावा हमें चाहिए होगा एक जार जिसमें हम इसे स्टोर करके रख सकेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इस तेल को बनाने की विधि। पहले हम गैस ऑन करके पैन को थोड़ा गरम करेंगे। पैन गरम हो जाने के बाद हम उसमें सरसों का तेल डाल लेंगे। जब तेल हल्का गरम हो जाए तो उसमें हम कटा हुआ लहसुन डाल लेंगे। लहसुन को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। लहसुन गोल्डन ब्राउन हो जाने के बाद हम उसमें अजवाइन डाल लेंगे। फिर इस मिक्सचर को मीडियम आंच पे 1 मिनट तक रखेंगे और फिर गैस को बंद कर देंगे। फिर हम तेल को ठंडा होने के लिए रख देंगे। तेल ठंडा हो जाने के बाद हम इसे छन्नी की मदद से अपने इस ग्लास जार में छान लेंगे। तो दोस्तों, ये तो थी रेसिपी। आइए अब बात करते हैं कि इस तेल को कैसे लगाना है और इसके क्या क्या फायदे हैं। इसे सीने पे, पीठ पे और पैर के तालू पे लगाकर बच्चे को अच्छे से कवर कर दीजिए। आप इसको हथेली पे भी लगा सकते हैं, पर हथेली पे लगाने के बाद बेबी को मिटन यानी दस्ताने जरूर पहना दीजिए, वरना वो तेल लगा हुआ हाथ मुंह में डाल सकता है। एक बात का ध्यान रखिए कि इसे लगाने के बाद बच्चे को नहलाइए नहीं और कोशिश करिए कि सोने से पहले इस तेल को लगाइए। इससे बॉडी में गर्माहट बनी रहेगी और बच्चा चैन से पूरी नींद सो पाएगा। इस मिक्सचर को बच्चे ही नहीं, बड़ों के लिए भी यूज किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपके बेबी को सर्दी, जुकाम या जकड़न है तो इस मिक्सचर को जरूर लगाइए और हमें कमेंट करके बताइए कि कैसा रहा आपका अनुभव। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ताकि सभी पेरेंट्स को इससे मदद मिल सके।